कब तक हम लोग यहाँ पे नौकरी करने आए थे, लेकिन मालिक ने हमें चूतिया समझा है। होटल का नाम गेट कृष्णा, साई कृष्णा होटल है। वहाँ का मालिक ने हमें बेवकूफ़ बनाकर ये चेक दिया और ये चेक दूसरे भाई के पास से ठगा हुआ महसूस कर रहे हैं। खैर, हिंदुस्तान की पुलिस से कुछ भी हो सकता है। जय हिंद। कैसे हैं आप? खैर, अगर घर में होंगे तो सकुशल होंगे, और अगर सड़कों पे तो पुलिस आपको कुशल करके घर पे भेज ही देगी। चलिए, मिस फायर में आपका स्वागत करते हैं। और मिस फायर के इस पहले एपिसोड को हम श्रद्धांजलि से शुरू करना चाहेंगे उन 17 जवानों के लिए जिन्होंने अपना बलिदान सुखना में दिया। मिस फायर में हम उन खबरों की बात करते हैं जो खबरें आप तक पहुंचने से चूक गई, वो खबरें जो एक्चुअली मिस फायर हो गई। कोविड-19 के इस लॉकडाउन में, जहां एक और अभी तक पुलिस की लाठियों के वीडियोस आप देखते आ रहे हैं, लोगों को रोलिंग बॉल बनते हुए देखते आ रहे हैं सड़कों पे, या छातियों पे पोस्टर चिपकाते हुए उनको देशद्रोही घोषित कर दिया जा रहा है, वहीं दूसरी ओर हमारे पास वीडियो आया है हरिद्वार के लक्सर एरिया का। यहाँ पुलिस के लोगों को पकड़ कर हाथ धुलाकर खाना खिला रहे हैं, और जो वहाँ पे रेलवे स्टेशन है उसके पास जो भिखारी हैं या वो लोग जिनके अपने घर नहीं हैं, होमलेस जिन्हें बोला जाता है, उन्हें खाना खिला रहे हैं। और लोग बड़े परेशान हैं, वो डरे हुए हैं कि कहीं खाना खिला के तो नहीं पीटेंगे। खैर, हिंदुस्तान की पुलिस से कुछ भी हो सकता है। बहरहाल, जो पुलिस के वहाँ पे कर्मी है, पुलिसकर्मी एक मनोज नौटियाल जी, उनसे बात हुई तो उन्होंने बोला कि क्योंकि कुछ लोगों के अपने घर नहीं हैं और रेलवे स्टेशन के आसपास ऐसे लोग बहुतायत में होते हैं जिनके पास जाने के लिए कहीं नहीं है, और क्योंकि आजकल लोग भी नहीं हैं तो खाने के लिए भी कुछ नहीं है, तो उन्होंने ये अपने हाथ पे जिम्मा लिया है कि वे लोगों को खाना भी खिलाएंगे, पानी भी पिलाएंगे, उनको सैनिटाइज भी करके रखेंगे और उनके ऊपर नज़र भी बना के रखेंगे। ये बड़ा अच्छा प्रयास है एंड वी रियली अपलॉड। अच्छा, वहीं दूसरी ओर उत्तराखंड में त्रिवेंद्र सिंह रावत जी जो सीएम हैं वहाँ के, उनका कहना है कि उन्होंने 200 लोगों को वापस ले आए हैं, उनको बचा के ले आए हैं। इस बात से जो 3 या 4 दिन से दिल्ली की सड़कों पे समाज सेवी काम कर रहे थे, मेहनत कर रहे थे, लोगों का ध्यान रख रहे थे, रैन बसेराओं में लोगों को खाना प्रोवाइड करा रहे थे, या सरकारों से गुहार लगा रहे थे कि बसें प्रोवाइड की जाएं इन लोगों को निकालने के लिए, उन सब की आंखों में आंसू आ गए बस। इस डिज़ास्टरस टाइम में एक न्यूज़ हमारे पास और आई है, कुछ वीडियोज़ आए हैं चेन्नई से। उत्तराखंड के कुछ लड़के चेन्नई में फंसे हुए हैं। ये लड़के एक रेस्टोरेंट में काम करते थे, और रेस्टोरेंट के मालिक ने उनको जॉब से निकाल दिया है, क्योंकि ऑफ कोर्स रेस्टोरेंट उस तरीके से काम आजकल नहीं कर पा रहे हैं, और करीब 2 महीने की उनकी जो सैलरी है वो उन्होंने नहीं दी है। निवेदन है कि वो हमें यहाँ से निकालने के टाइम तमिलनाडु चेन्नई में फंस रखे हैं। पिछले 2 महीने से भाई लोगों ने यहाँ वहाँ पे जॉब की। यहाँ पे देखो, मालिक ने ठगा हुआ हमें महसूस किया और ये चेक देकर हमें बेवकूफ़ बनाया। परसों जब बैंक में चेक लगाया तो चेक बाउंस हो गया, और हम लोग यहाँ पे बड़ी परेशानी में हैं। खाना नहीं मिल रहा है, घर से पैसा मंगा रहे हैं। कब तक हम लोग यहाँ पे नौकरी करने आए थे, लेकिन मालिक ने हमें चूतिया समझा है। होटल का नाम गेट कृष्णा, साई कृष्णा होटल है। वहाँ का मालिक ने हमें बेवकूफ़ बनाकर ये चेक दिया और ये चेक दूसरे भाई के पास से ठगा हुआ महसूस कर रहे हैं। फिर उत्तराखंड सरकार से निवेदन है, हम भाई लोग यहाँ पे हमें जल्द से जल्द यहाँ पे निकालने की कोशिश की जाए, क्योंकि बड़ी मुसीबत में है। और हम आभार रहेंगे आप सभी के कि आप हमें निकाले। क्षेत्रीय जनप्रतिनिधि माननीय विजय सिंह पवार जी, क्योंकि हम प्रतापनगर क्षेत्र से आते हैं, तो आपसे मेरा अनुरोध है कि आप हमें निकालने का प्रयास करें। धन्यवाद। बाउंस्ड चेक उन लोगों की जेब में है, इसके अलावा उनके पास कुछ नहीं है, और छूट के दौरान राशन लेने के लिए भी शायद अब उनके पास पैसे नहीं हैं। वे ना एडमिनिस्ट्रेशन तक पहुंच पा रहे हैं, और जो रेस्टोरेंट के जो एमडी हैं उन्होंने भी उनका फ़ोन उठाना बंद कर दिया है। तो रेस्टोरेंट के एमडी साहब, यार पैसे दे दो लड़कों के। चलते हैं दिल्ली की ओर। तो दिल्ली में हालात कुछ ऐसे हैं, रैन बसेराओं में रह रहे लोगों को थोड़ी असुविधाओं का सामना करना पड़ रहा है।
उनके कहना अनुसार कभी कभी उनको खाना टाइम पे नहीं मिल रहा है। कुछ लोगों ने तो यहाँ तक स्टेप्स उठाए हैं कि वे पैदल ही चल दिए हैं अपने गाँव की तरफ। अभी आपने न्यूज़ में देखा होगा, कुछ लोग यूपी के लिए निकल चुके हैं, कुछ लोग उत्तराखंड के लिए निकल चुके हैं। एक लेडी 3 माह के अपने बच्चे के साथ उत्तराखंड पहुंच गई। तो ये पैनिक की स्टेट है सर। दिस इज़ अ वॉर लाइक सिचुएशन। तो वॉर लाइक सिचुएशन में हमेशा जो सबसे पहली चीज़ निशाने पे आती है वो सुविधाएं होती हैं। सुविधाएं कम होती हैं। हाँ, मैं अपने घर में बैठा हूँ, मैं अपने स्टूडियो में बैठा हूँ, मैं आपसे ज़्यादा कंफर्टेबल सिटी में हूँ, तो मैं नहीं समझ सकता हूँ कि सड़क पे आपको कितनी परेशानी हो रही होगी। मैं केवल उसका अनुमान लगा सकता। लेकिन जिस प्रकार भी हो, आपको अपने एक पर्टिकुलर एरिया में कन्फाइंड रहना है। हम लोग यहाँ से कोशिश ज़रूर ये कर रहे हैं कि आप लोगों का जो कन्फाइनमेंट है वो सेफ़ हो, वो साउंड हो। उसमें थोड़ा समय लगेगा। अगर ये 21 दिन का जो टाइम दिया गया है, यदि इस पर्टिकुलर पीरियड में हम लोग थोड़ा सा कन्फाइंड रहते हैं और इस चेन को तोड़ने में सक्सेसफुल हो जाते हैं, तो कोविड-19 का ये जो ख़तरा हिंदुस्तान के ऊपर मंडरा रहा है, देखिए हिंदुस्तान में अगर ये फैलता है बॉस, तो जितने नियर हम लोग रहते हैं एक दूसरे के, हमारे यहाँ ये जो आतंक मचाएगा वो शायद और किसी देश में मचा पाए। यहाँ के स्लम्स सबसे ज़्यादा हैं, यहाँ की वर्किंग कम्युनिटी सबसे ज़्यादा है ना। तो और ये इसके इफ़ेक्ट्स महीनों महीनों या हो सकता है सालों चले। तो थोड़ी सी परेशानी उठाएं और इसमें कैटेगराइज ना करें कि दूसरे के साथ ऐसा हो रहा है और मेरे साथ ऐसा हो रहा है। ये वॉर लाइक सिचुएशन, बहुत सारे की सिचुएशन अलग होगी। तो इसी दरख्वास्त के साथ आज का पहला एपिसोड हम बंद करते हैं। फिर मिलेंगे आपके साथ मिस फायर के नेक्स्ट एपिसोड में। तब तक कुछ और खबरें, कुछ और सिचुएशंस यदि आपके पास होती हैं, प्लीज़ फील फ्री टू सेंड इट टू मी ऑन info@tappings.live। आप हमारे फेसबुक पेज में tappings.live में भी अपनी खबरें भेज सकते हैं, अपनी खबरों के साथ वीडियोस भेज सकते हैं और अपने फ़ोन नंबर्स भेज सकते हैं, ताकि हमारी रिसर्च टीम आपके साथ जुड़े, आपके साथ बात करे और वो खबरें क्या हैं उनको हम अपने चैनल के माध्यम से लोगों तक पहुंचा सकें। थैंक यू। प्लीज़ जॉइन अस ऑन मिस फायर।